वेलकम टू बायो एक्सप्लोरा। आज के इस लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं टाइप्स ऑफ लिविंग्स। ये हमारा लेक्चर नंबर 2 होगा इस टॉपिक से रिलेटेड। आज के इस लेक्चर के अंदर हम पढ़ने वाले हैं मेनली द टाइप्स ऑफ एनिमल्स एंड टाइप्स ऑफ प्लांट्स, जहां से आपके पास कुछ एमसीक्यूज आपको मिल सकते हैं आपकी जीएसटी टेस्ट के लिए। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। लेकिन अगर आप हमारे चैनल पर न्यू है तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये लेक्चर कैसा लगा और वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर, जिसके अंदर हम पढ़ने वाले हैं द टाइप्स ऑफ लिविंग। टाइप्स ऑफ लिविंग में अगर आप एनिमल से रिलेटेड आप चीज़ों को याद करेंगे तो आपको ये याद करना पड़ेगा कि सर दुनिया में दो टाइप के एनिमल होते हैं। देयर आर टू इंपॉर्टेंट टाइप्स ऑफ एनिमल्स व्हिच आर कॉल्ड these animals. There are two types of animals and these types of animals are called vertebrates and invertebrates. तो आपको ये दो कैटेगरीज आपको लाजमी पता होने चाहिए कि दुनिया के अंदर दो मेन टाइप्स हैं लिविंग्स के, एनिमल्स के, जो कि हैं वर्टिब्रेट्स एंड इनवर्टिब्रेट्स। आपको पता है वर्टिब्रेट इनवर्टिब्रेट किसे कहते हैं? आई होप पता होगा आपको। वर्टिब्रेट वो होता है जिनके पास एक बैकबोन होता है या वर्टिब्रल कॉलम होता है, और जिनके पास बैकबोन नहीं होता आप उनको इनवर्टिब्रेट्स का नाम देते हैं। आपके पास वर्टिब्रेट का एग्जाम्पल कौन है? आप बोलेंगे सर बहुत सारी चीजें, जैसे कि मेन हो गया, बर्ड्स हैं, फिशेज हैं, ये सारी चीजें मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ लास्ट वाले लेक्चर में भी। और इनवर्टिब्रेट्स में हमारे पास कौन आते हैं? आप बोलेंगे सर इनवर्टिब्रेट्स में हमारे पास आते हैं इंसेक्ट्स आते हैं, उसके बाद वर्म्स आते हैं, इसमें कीड़े मकोड़े सब शामिल हैं। उसके अलावा कुछ सॉफ्ट ऑर्गेनिज्म भी आते हैं, जैसे कि जेली फिशेज आ गई, ये सारे इनवर्टिब्रेट्स में आते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे याद क्या करना है? आपको याद करने पड़ेंगे कुछ ग्रुप्स ऑफ वर्टिब्रेट्स एंड कुछ ग्रुप्स ऑफ इनवर्टिब्रेट। आपको कौन से ग्रुप्स याद करने पड़ेंगे? आप बोलेंगे सर जो वर्टिब्रेट्स हैं उनके जो इंपॉर्टेंट ग्रुप्स हैं जो कि आपको पता होने चाहिए, उनमें पहले नंबर पे आता है एम्फीबियन। फर्स्ट इंपॉर्टेंट टाइप आता है दैट इज फिशेज। ओके, आपको पहले तो फिशेस के बारे में पता होना चाहिए। अच्छा, फिशेस के बारे में आपको क्या पॉइंट्स पता होने चाहिए? बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ, आपको ये याद रखना है जो फिशेस होती हैं वो हमेशा एक्वेटिक होती है। दूसरा आपको याद रखना है कि सर उनके पास सांस लेने के लिए गिल्स होता है, ये दूसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। तीसरा आपको फिशेस के बारे में याद रखना है कि सर इनके पास ये बच्चे नहीं बल्कि अंडे देती हैं, एग्स देती हैं, अंडे देती हैं। उसके अलावा आपको ये याद रखना है कि सर ये कोल्ड ब्लडेड होती है। कोल्ड ब्लडेड का मतलब होता है कि ये ठंडे खून वाली ऑर्गेनिज्म होती है। और उसके बाद हमारे पास जो लास्ट पॉइंट फिशेस के बारे में होगी वो ये कि सर इनकी जो फर्टिलाइजेशन है, इनका जो स्पर्म और ओवम का रिलीज होना है वो एक्सटर्नल होता है। एक्सटर्नल का मतलब होता है, अच्छा हमारे यहाँ मैमल्स में और जो बड़े जानवर जैसे रेप्टाइल हो गए, ठीक है, हमारे मैमल्स में, रेप्टाइल्स में, उसके अलावा बर्ड्स में फर्टिलाइजेशन इंटरनल होती है। इंटरनल फर्टिलाइजेशन का मतलब होता है कि जो बच्चा होता है वो मदर की बॉडी के अंदर डेवलप होता है, लेकिन इनके अंदर ऐसा नहीं है। मदर और फादर दोनों स्पर्म को रिलीज करते हैं पानी में, वो वहीं पे जाइगोट बनता है, वहीं पे डेवलप होता है, तो आप इसको एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन का नाम देते हैं। तो कौन सी पॉइंट आप याद रखेंगे फिशेस के बारे में? सर एक्वेटिक होती है, गिल्स होता है, एग देती हैं, अंडे देती हैं, उसके अलावा कोल्ड ब्लडेड होती हैं और फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होती है। की पॉइंट्स हमें आ गई, बस इतना काफी है फिशेस के बारे में। दूसरा आप किसके बारे में याद रखोगे? सर दूसरा आप एनिमल्स के बारे में जिनके बारे में याद रखोगे दे आर एम्फीबियंस। मैं आपको लास्ट वाले लेक्चर में बता चुका हूं। अगर आपने हमारा लेक्चर नंबर 1 नहीं देखा टाइप्स ऑफ लिविंग्स का, तो अभी हमारे चैनल पे जाएं और वहां पे जाके जरूर देखिएगा, क्योंकि इस टॉपिक को समझने के लिए आपकी थोड़ी बेहतर अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, जिसके लिए आपको टाइप्स ऑफ लिविंग्स का लेक्चर नंबर 1 देखना मेरे ख्याल से जरूरी है। आगे चलें तो आपके पास दूसरा इंपॉर्टेंट टाइप है एनिमल्स का, वर्टिब्रेट्स का, वर्टिब्रेट रीढ़ की हड्डी वाले जानवरों का, वो है एम्फीबियन। एम्फीबियन के कौन से कैरेक्टर हैं? तो आप बोलेंगे सर ये जो हैं ये एट अ टाइम दोनों जगह पे रहते हैं। आप बोलेंगे सर ये दोनों हैबिटेट्स में रहते हैं। आप इसको वाटर के अंदर भी ऐड करेंगे और लैंड के ऊपर भी वे रहते हैं, और इसी वजह से क्योंकि वो प्योरली एक्वेटिक नहीं है, प्योरली टेरेस्ट्रियल नहीं है, इसीलिए आप इसको एम्फीबियन बोलते हैं। एम्फीबियन का मतलब होता है जो पानी में भी रहे, जमीन पे भी रहे। अच्छा, सांस लेने के लिए इसके पास क्या होता है? आप बोलेंगे सर जब ये बच्चे होते हैं, जब ये छोटे होते हैं, जब ये पानी में रह रहे होते हैं, तब इनके पास गिल्स होते हैं, लेकिन जब ये बड़े हो जाते हैं तब इनके पास सांस लेने के लिए लंग्स आ जाते हैं। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट हुई, गिल्स और लंग्स दोनों सांस लेते हैं। जब बड़े हो जाते हैं टेरेस्ट्रियल लाइफ में तब लंग्स होता है। आ रहा समझ में? इजी है। आगे चलें तो ये भी कोल्ड ब्लडेड होते हैं,
कोल्ड ब्लडेड, ये भी ठंडे खून वाले होते हैं। और उसके अलावा इनकी भी जो फर्टिलाइजेशन है वो एक्सटर्नल होती है, इनकी भी फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होती है, मीन इनका भी स्पर्म और ओवम बाहर रिलीज होता है, वहीं पे बच्चा डेवलप हो जाता है बाहर ही। आगे चले तो इनके पास कौन सी की पॉइंट हमने पढ़ी कि सर ये पानी और जमीन दोनों पे रहते हैं। इनके पास गिल्स और लंग्स दोनों डेवलप होते हैं, गिल्स बचपन में होते हैं पानी के टाइम, मैच्योर होने के बाद लंग्स आ जाते हैं। उसके बाद ये कोल्ड ब्लडेड होते हैं और उसके बाद इनकी फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होती है। ये आगे की पॉइंट्स आपको पूरा एम्फीबियन के बारे में जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थी यही आपको याद करनी है, 4 पॉइंट्स याद कीजिएगा, आपको बहुत ज्यादा काम आने वाली हैं ये पॉइंट्स। अच्छा, फिशेस का कोई एग्जाम्पल। फिशेस आपको पता है बहुत सारी फिशेस है हमारे पास, जैसे कि लिख सकते हैं आप कैटफिश हो गया, गॉडफिश हो गया, राहू फिशेस, ठीक है, ये अलग अलग टाइप है, कार्प इसको आप बोलते हो इंग्लिश में। तो ये सारी मछलियों के टाइप है। एम्फीबियन हमारे पास कौन है, आप बोलेंगे सर एम्फीबियन में हमारे पास टॉप पे आते हैं फ्रॉग, उसके अलावा सैलेमेंडर, उसके अलावा न्यूट्स, ये सारे जानदार आते हैं। उसके बाद हमारे पास एम्फीबियन के बाद तीसरा जो ऑर्गेनिज्म है वो है रेप्टाइल। रेप्टाइल के बारे में आपको क्या पता होना चाहिए। रेप्टाइल रेंगने वाले जानवर, ये वो जानवर होते हैं जो कि प्योरली लैंड के ऊपर रहते हैं, मतलब ये टेरेस्ट्रियल होता है। हाँ, पानी के अंदर जाते जरूर हैं, जैसे कछुआ हो गया, ये पानी के अंदर जाता है लेकिन प्योरली अंदर रहता नहीं है। आपने देखा होगा कछुआ या क्रोकोडाइल वो सांस लेने के लिए ऊपर आता है, वो सरफेस पे आता है, सांस भर के फिर अंदर जाते हैं, ये तो हम भी कर सकते हैं। तो ये प्योरली पानी के अंदर रहने वाले जानवर नहीं है, ये लैंड पे रहता है। दूसरा क्या चीज याद रखेंगे आप, क्योंकि ये जमीन पे रहते हैं तो सर इनके पास सांस लेने के लिए लंग्स होंगे, दूसरी की पॉइंट। तीसरा हमने नोट किया कि सर ये भी कोल्ड ब्लडेड है। कोल्ड ब्लडेड मतलब इनका भी जो खून है वो ठंडा होता है। और उसके बाद लास्ट जो है, इनकी जो फर्टिलाइजेशन है वो एक्सटर्नल नहीं बल्कि इंटरनल है। इनका जो बेबी का डेवलपमेंट है, हालांकि वो अंडे देते हैं लेकिन वो अंडा असल में कहां बन रहा है, मदर की बॉडी के अंदर बन रहा है। तो इसीलिए आप बोलेंगे सर फर्टिलाइजेशन इनकी इंटरनल होती है, ठीक है। तो आप देखेंगे सर ये लैंड पे रहते हैं, लंग्स होते हैं, कोल्ड ब्लडेड होते हैं, फर्टिलाइजेशन इंटरनल होती है। की पॉइंट समझ में आ गई, इजी सी चीज है। आगे चलें, उसके बाद रेप्टाइल के बाद आपको नेक्स्ट पॉइंट किसके बारे में याद करनी है, आप कौन से जानवरों को याद करेंगे, बर्ड्स को, परिंदों को। परिंदों के बारे में आप कौन सी चीजें याद करोगे, सर परिंदों के बारे में ये है कि सर ये भी लैंड एनिमल्स हैं लेकिन ये हवा में रहते हैं, सॉरी हवा में रहते नहीं है, वहां पे वो उड़ते हैं लेकिन रहते हैं जमीन पे, ठीक है, किसी पेड़ के ऊपर रहते हैं, तो इसको आप आर्बोरियल ऑर्गेनिज्म का नाम दे सकते हैं। आर्बोरियल का मतलब होता है जो पेड़ों पे रहते हो। उसके अलावा जमीन पे रहते हैं ये, इनके पास भी सांस लेने के लिए लंग्स होते हैं। ये जो जानवर है कोल्ड ब्लडेड नहीं बल्कि ये वार्म ब्लडेड होता है। वार्म ब्लडेड का मतलब होता है गर्म खून वाले होते हैं। वैसे ये गर्म खून और ठंडे खून का क्या चक्कर है ये भी मैं आपको बताता हूँ। ठंडे खून का मतलब ऐसा नहीं है कि वो बाकायदा वो एक पाकोला जूस की तरह ठंडा होगा, नहीं, इट्स नॉट दैट लाइक दैट कूल, बट एक्चुअली यहाँ पे कूल और वार्म का कुछ अलग ही कॉन्सेप्ट है, ये मैं बता रहा हूँ आपको आगे। तो बर्ड्स के बारे में आप याद रखें, लैंड पे रहते हैं, लंग्स होते हैं, वार्म ब्लडेड होते हैं। लास्ट चीज है कि फर्टिलाइजेशन इनकी भी इंटरनल ही होती है। हमने देखा है इनका सबसे करीबी रिश्ता रेप्टाइल से एवोल्यूशन के हिसाब से, ठीक है। तो आगे चलें, बर्ड्स लैंड पे रहते हैं, लंग्स होते हैं, वार्म ब्लडेड होते हैं, फर्टिलाइजेशन इंटरनल होती है। परिंदों के कुछ नाम पता है आपको, एक दो यूनिक परिंदों के नाम पता है मुझे कमेंट करके अभी, ठीक है। आगे चलें, उसके बाद नेक्स्ट लास्ट हमारे पास आता है आखिरी जानवर का एक टाइप जिसको हम मैमल्स कहते हैं। इस कैटेगरी में हम खुद मैमल्स में हम खुद इंसान भी शामिल है। मैमल आप उसको बोलते हैं सर ये जमीन के ऊपर रहते हैं, सांस लेने के लिए लंग्स होता है इनके पास। उसके अलावा इनके पास मेमोरी ग्लैंड्स होता है। मेमोरी ग्लैंड्स क्या होते हैं, कुछ खास किस्म के पाउच लाइक स्ट्रक्चर जिनसे वो अपने बच्चों को दूध पिलाता है। ये मदर्स में होता है और जो फीमेल ऑर्गेनिज्म होती है मैमल्स में उनमें, तो मेमोरी ग्लैंड्स होते हैं इनके पास। उसके अलावा हमने देखा है कि सर इनके अंदर भी फर्टिलाइजेशन इंटरनल होती है और ये भी वार्म ब्लडेड होता है, गर्म खून वाले जानवर होते हैं। आगे समय ये की पॉइंट्स आपको पता होनी चाहिए कि सर ये जमीन पर रहते हैं, लंग्स की मदद से सांस लेते हैं, इनके पास मेमोरी ग्लैंड्स होते हैं, फर्टिलाइजेशन इंटरनल होती है और वार्म ब्लडेड होता है, ठीक है। आगे समय मैमल्स हो गया, मैमल्स का एग्जांपल कौन है, इंसान हो गया, काऊ, उसके अलावा मंकीज हो गए, डोंकीज हो गए, डॉग्स, कैट्स, ये सारे इसमें आते हैं मैमल्स में। आई होप समझ में आ गया। मैमल्स के कुछ और यूनिक फीचर बताऊं। मैमल्स की बॉडी पे बाल होता है, मैमल्स के नाखून होता है, ये हमने नोट किया है, और मैमल्स के मुंह में दांत होता है। वैसे दांत वाला जो फीचर है आपको रेप्टाइल में भी देखने को मिलेगा। और उसके अलावा हमने देखा है फिशेज में भी होता है।
बर्ड्स का सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टर जो मुझे लग रहा है वो उनकी बीक है, उनकी चोंच का मौजूद होना, ये उनका बहुत बड़ा की फीचर है जो उनको दूसरों से अलग बनाता है। जैसे मैमल्स के पास मेमोरी ग्लैंड है। आगे समय में जो एम्फीबियन है उनके पास की फीचर कौन सा है कि वो पानी और जमीन दोनों पे रहता है। रेप्टाइल का की फीचर कौन सा है कि उनके पास हार्ड स्किन होती है। हमने देखा है कि इनके पास स्किन जो होती है वो स्केली स्किन है, स्केली स्किन, इनकी हार्ड स्किन होती है जो इनको दूसरों से अलग बनाती है। आई होप समझ में आ गया, ये एनिमल के इंपॉर्टेंट टाइप है। अच्छा, इन्वर्टिब्रेट्स की बात करें तो इसमें आपको कौन से टाइप याद रखने पड़ेंगे? इंसेक्ट्स को, वर्म्स को और जेलीफिशेस को। ठीक है, इंसेक्ट्स को आप बायोलॉजी की जबान में या साइंस की जबान में आप इनको आर्थ्रोपोड्स का नाम देते हैं, आर्थ्रोपोड्स का नाम देते हैं। आर्थ्रोपोड्स क्या है? आप बोलेंगे सर इसमें सारे इंसेक्ट्स आ गए, दुनिया के सारे इंसेक्ट्स जिसको भी आप जानते हो वो सारे इसमें आते हैं। उसके अलावा वर्म्स, कीड़ों के खानदान को आप यहाँ पे बायोलॉजी में हेलमिन्थ्स का नाम देते हैं। सर दे आर कॉल्ड हेलमिन्थ्स, ये इनके नाम आपको ध्यान में होनी चाहिए। हेलमिन्थ्स हो गया। उसके अलावा जेलीफिश हो गई, तो इसका हमारे पास एक अलग ही खानदान है जिसको आप नाइडेरियंस का नाम देते हैं, नाइडेरियंस। तो हमारे पास आर्थ्रोपोड्स, हेलमिन्थ्स, नाइडेरियंस, ये तीन मेन कैटेगरीज हैं जहां से आपसे पूछा जा सकता है कि इनवर्टिब्रेट के कौन से क्लासेस हैं। आपसे वर्टिब्रेट से मेनली यहां से आएगा, मेनली क्वेश्चन यहां से आते हैं। वर्टिब्रेट्स के अंदर आपको थोड़े बहुत कैरेक्टर याद होने चाहिए और आपको ये 5 कैटेगरीज तो लाजमी तौर पे पता होनी चाहिए वर्टिब्रेट्स की। समझ में आ गया? आगे चलें। नेक्स्ट हमारे पास आता है टाइप्स ऑफ प्लांट्स। इसको मैं क्विकली कवर करूंगा क्योंकि बिल्कुल ईजी सी चीज है। टाइप्स ऑफ प्लांट्स में आप टाइप्स ऑफ प्लांट्स को उनके फॉर्म, उनकी कॉम्प्लेक्सिटी के हिसाब से अगर आप डिवाइड करें तो आप बोलेंगे दुनिया में सर सिर्फ 2 टाइप के प्लांट हैं। एक को आप बोलते हैं सर ब्रायोफाइट्स, ब्रायोफाइट्स, फाइटोन मतलब प्लांट, ठीक है, ब्रायोफाइट्स, और दूसरे होते हैं ट्रेक्यूफाइट्स। ब्रायोफाइट्स और ट्रेक्यूफाइट्स लिख लीजिएगा एक नोटबुक पे। जो ब्रायोफाइट्स होते हैं वो रिलेटिवली, मैं इसके बारे में लिखूं तो सर ये रिलेटिवली सिंपल प्लांट्स होते हैं। इनको आप एम्फीबियन ऑफ प्लांट किंगडम भी बोलते हो। जो प्लांट्स का किंगडम है ना, किंगडम प्लांटी, उसके एम्फीबियन कहलाते हैं। उसका रीजन है क्योंकि ये आपको ज्यादातर सिर्फ उसी जगह पे मिलेंगे जो मॉइस्ट एरिया हो, जहां पे पानी हो वहां पे, और इनकी रिप्रोडक्शन के लिए पानी जरूरी है, इसीलिए आप इनको एम्फीबियन ऑफ प्लांट किंगडम बोलते हो। ये हो गया। उसके बाद आपके पास अगर ट्रेक्योफाइट्स की एग्जांपल लें तो हमारे पास, अच्छा, ट्रेक्योफाइट की कैरेक्टर की बात करें तो आप बोलते हैं सर ये रिलेटिवली कॉम्प्लेक्स होता है। ये जो है ये जो ऑर्गेनिज्म होता है इनके पास, ये जो प्लांट होता है इनके पास जाइलम और फ्लोएम मौजूद होता है। ये बहुत बड़ा कैरेक्टर है। आपको पता है ब्रायोफाइट्स के पास जाइलम और फ्लोएम नहीं है। इनके पास जाइलम फ्लोएम ना होने की वजह से आप ब्रायोफाइट्स को बोलते हैं सर दे आर कॉल्ड नॉन वेस्कुलर प्लांट। दे आर कॉल्ड नॉन वेस्कुलर। नॉन वेस्कुलर का मतलब होता है जिसमें जाइलम और फ्लोएम ना हो। लेकिन जो ट्रेक्योफाइट है ये एक वेस्कुलर प्लांट है। इसके अंदर जो भी प्लांट आते हैं वो सारे वेस्कुलर प्लांट्स कहलाते हैं। तो मैं ब्रायोफाइट्स को यहीं पे एंड करूंगा, ट्रेक्योफाइट्स को मैं आगे बढ़ाता हूं। अगर आप ट्रेक्योफाइट्स की बात करें तो आपको पता चलेगा कि सर जो ट्रेक्योफाइट्स होते हैं, ट्रेक्योफाइट्स, आप इसकी 2 मेन कैटेगरीज को याद करोगे। वैसे इसके 3 मेन कैटेगरीज हैं, टेरिडोफाइट्स हैं, एंजियोस्पर्म है और जिम्नोस्पर्म है। लेकिन हम सिर्फ 2 मेन कैटेगरीज को याद करेंगे जहां से हमारे पास क्वेश्चन आ सकता है। तो हमारे पास पहला जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है वो आ सकता है कि सर व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन एंजियोस्पर्म और दूसरे होते हैं जिम्नोस्पर्म। एंजियोस्पर्म और जिम्नोस्पर्म, ये 2 इंपॉर्टेंट टाइप के प्लांट्स हैं जो आपको पता होने चाहिए, और ये दोनों ट्रेक्योफाइट्स में आते हैं। एंजियो और जिम्नोस्पर्म क्या होता है? आप बोलेंगे सर एंजियोस्पर्म वो होते हैं जिसके अंदर आपको फ्लावर्स देखने को मिलेंगे। ये फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं, ये फ्लावर पैदा करते हैं। उसके अलावा ये वो प्लांट होते हैं जिसके अंदर आपको बीज देखने को मिलेंगे, ये सीड्स पैदा करते हैं। और इनमें से बहुत सारे ऐसे प्लांट हैं जो आपको देखने को मिलेंगे, हाँ, जिनके अंदर फ्रूट्स पैदा होता है। तो आप बोलेंगे सर सीड्स, फ्रूट्स, फ्लावर्स, ये 3 बड़े कैरेक्टर हैं एंजियोस्पर्म के। ठीक है, एंजियोस्पर्म जो होता है उनके पास फ्रूट्स होते हैं, कवर करता है उसके सीड को, इसीलिए इसको आप एंजियोस्पर्म बोलते हैं। और फ्लावर इनके पास पैदा होते हैं। एंजियोस्पर्म का एग्जांपल आप किसको लेंगे? आप कहेंगे सर जैसे कि आपके पास मैंगो हो गया, ठीक है, जैसे कि आपके पास चिली हो गया, उसके बाद आमंड है, या बाकी जो भी प्लांट जिसके अंदर आपको फ्रूट और उसके बीज देखने को मिलते हैं, टमाटर हो गया, ये सारे इसमें आते हैं। उसके बाद हमारे पास जिम्नोस्पर्म में वो आते हैं जिनके पास ना ही फ्लावर पैदा होता है, ना ही इनके पास फ्रूट पैदा होता है, ठीक है, ना इनके पास फ्लावर ना फ्रूट, हाँ, लेकिन सीड पैदा होता है।
इनके पास बीज पैदा होता है। बीज को पैदा करने के लिए इनके पास मेल और फीमेल पार्ट पैदा होता है, मेल और फीमेल पार्ट पैदा होते हैं, लेकिन इनके पास पूरा एक फ्लावर पैदा नहीं होता। तो इनके पास रिप्रोडक्टिव जो पार्ट है वो फ्लावर नहीं होता। आप बोलेंगे सर इनमें जो मेन इंपॉर्टेंट कैरेक्टर आप कौन से याद करोगे, कि एंजियो और जमनो में कैसे फर्क करोगे? आप बोलोगे सर जिसमें फ्रूट पैदा हो, जिसमें बीज को कवर करने के लिए बाहर से फ्रूट हो, वो एंजियो है, और जिसके पास फ्रूट ना हो दे आर कॉल्ड जिम्नोस्पर्म। तो ये छोटी छोटी पॉइंट्स हैं जो मैंने आपको बताई अबाउट प्लांट्स, और एनिमल से रिलेटेड भी की पॉइंट्स मैंने आपको बताई जो आपको लाजमी तौर पे याद करनी है फॉर योर टेस्ट। तो मिलते हैं अगले एक नए लेक्चर में एक नए टॉपिक के साथ। उसके अलावा जो टेस्ट के लिए जो हमारे पास कंटिन्यूसली रिक्वेस्ट कर रहे हैं हमारे स्टूडेंट्स, तो उनको मैं बताता चलूं कि आपके लिए मैंने टेस्ट बहुत सारी बना के रखी हुई है, और काफ़ी सारी टेस्ट के ऊपर हमारा काम चल भी रहा है। मैं यही कहना चाह रहा हूँ कि हम क्विकली इस बायोलॉजी वाले सिलेबस को कंप्लीट करें, ताकि फिर हम अपने टेस्ट की सीरीज और केमिस्ट्री फिजिक्स के ऊपर काम शुरू करें। तो मिलते हैं एक नए लेक्चर में एक नए टॉपिक के साथ। थैंक यू।